नमस्कार दोस्तों, आज हमारे साथ में मध्य प्रदेश एमपी से आए हुए हमारे मामा जी हैं जो कई वर्षों से परेशान थे कान में उनके आवाज़ की वजह से। उनको कम सुनाई देता था। तो आज वो ऋषिकेश पहुँचे हैं। ऋषिकेश पहुँचने के बाद उन्होंने उनको एक ही ट्रीटमेंट दिया। तो उनको ट्रीटमेंट लेने के बाद कैसा लगा, और आज तीसरा चौथा दिन है जबकि मैंने एक ही ट्रीटमेंट दिया उनको, आज कान की स्थिति कैसी है और उनको क्या क्या समस्या थी इसके बारे में वो खुद बताएंगे। तो आइए उनसे ही बात करते हैं। हाँ जी, आपको कान की जो समस्या है ये कितने दिनों से थी? और जो 4 साल से परेशानी था कान की। 4 साल से आपको कान में कम सुनाई देता था। क्या क्या होता था कान में? कान में जैसा वो ढोलक बजता था ना, हाँ। ऐसे तबला जैसा आवाज होता था। दूर का आवाज बिल्कुल कान में नहीं आता था। अच्छा, तो आपको ऋषिकेश में आए हुए कितने दिन हो गए? ये मान के चलिए 1 महीना होते जा रहा है। और आप मेरे पास कब आए कान का ट्रीटमेंट लेने के लिए? कोई दिन उसको तक 4 दिन हो गया। हाँ, 4 दिन पहले आपने ट्रीटमेंट लिया मुझसे। कितने बार लिया? एक ही बार लिया ना ट्रीटमेंट? एक ही बार लिया। और दोबारा तो नहीं दिया मैंने? नहीं। उसके बाद जो आपका कान की आवाज़ चली गई, कान खुल गया, आवाज़ साफ सुनाई देने लगा, उसके बाद से अभी तक कोई परेशानी आपको है? नहीं। आपको लगता है कि और ट्रीटमेंट लेना चाहिए? नहीं। तो आप क्या कहोगे कि लोगों को यह ट्रीटमेंट, न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट लेने से लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा? आपका क्या कहना है इस न्यूरोथेरेपी के बारे में? लाभ मिलेगा। ये न्यूरोथेरेपी आपको कैसी लगी? अच्छा है। तो सबको लेना चाहिए, आप कहोगे सबको? हाँ सबको कि न्यूरोथेरेपी को, ट्रीटमेंट को लीजिए और इससे बहुत लाभ होता है ना? इसी तरह आपका एक पोता है जिसको पेट की समस्या है, जिसका ट्रीटमेंट भी यहाँ ही चल रहा है इस वक्त। तो उसमें कितना सुधार दिख रहा है आपको? बहुत सुधर गया। जो भूख नहीं लगता था, भूख बढ़िया लग रहा है उसको, है ना? तो चलिए कोई बात नहीं, आपका कान ठीक रहे और आपका पोता जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, हम यही कामना करेंगे। गुरुजी आप पे आशीर्वाद बनाए रखे। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये छोटा सा फीडबैक था जो ये एमपी मध्य प्रदेश से आए थे, ये बैतूल जिला से आए हुए हैं और यहाँ पर ये अपने रिलेटिव के यहाँ पर आए थे। और जब इनको पता लगा तो ये मेरे पास आए। आने के बाद इन्होंने यह ट्रीटमेंट लिया। एक बार ही ट्रीटमेंट लिया, एक बार ट्रीटमेंट लेने के बाद इनकी यह समस्या का समाधान हो गया। तो इसी तरह से अगर आप भी किसी भी समस्या से जूझ रहे हैं या आपके आस पड़ोस में या आपके परिवार में, तो आप आकर न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट ले सकते हैं। साहा न्यूरोथेरेपी सेंटर, ऋषिकेश, उत्तराखंड। मेरा मोबाइल नंबर नीचे चल रहा है 9675775444। तो बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।